ये जो आप देख रहे हैं जानवर, इसको कुत्ता कहते हैं। कुत्ते कार पर क्यों करते हैं? डॉग्स कभी देखते नहीं गाइस कि टायर कितना महंगा या सस्ता, वो किसी भी टायर पे कर सकते टॉयलेट। देख रहे हैं गाइस, देखो इसी तरह महंगी महंगी गाड़ियों पर कुत्ते डॉग्स सूसू करते हैं, आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर। क्यों करते हैं आखिर गाइस डॉग्स सूसू टॉयलेट, कभी सोचा आपने? कुत्ते इसलिए करते हैं गाड़ियों पे सूसू क्योंकि इसलिए करते हैं डॉग्स गाड़ियों पे सूसू क्योंकि जब उसकी जो स्मेल है दूसरी गलियों तक पहुंचे वो हमारे पीछे दौड़ जाए, आप देख सकते हो अपनी स्क्रीन पर। आने वाली वीडियोस के लिए लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद जय भारत।